शिमला। 200 मीटर वो सामने बस बस वही है तब जहाँ पे आर्ट गैलरी होनी। हर कोई गुजर हमारे हमारे बाबा ते मस्त अरे बाबा बाय बाय। हम जा रहे हैं टांडीबिक वाटरफॉल देखने। चलो हम आपको दिखाते हैं। ये देखो वाटरफॉल। बहुत नीचे चलो वापस तो आके खा डरा इधर बनाने। चुप हो हितिक मैं जाऊंगी चलो वापस। फोटो मेरी